ਤੈਨੂੰ ਜਨਰੇਟਰ ਦਾ ਪਤਾ ਕਿਵੇਂ ਲਾਉਣਾ ਲਵਾ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ 3 ਵਜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦਾ ਚਹਿਲ 11 ਵਜੇ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਚਹਿਲ ਉਹ ਦਲੇ ਗਿਆ ਨਾ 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 ਸੈਟ ਹੋਇਆ ਸੈਟ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ 13 ਵਜੇ ਇੱਕ ਵਜਾ कर ले जिते ट्राली लगी सी यार ना देखो उदा ही यार एक नहीं लगा एक बड़ी कबड्डी क्लब वर्सेज हेलो छत्तीसगढ़ दोनों टीमों ने पत्थर से नाम सरदार सुरिंदरपाल सिंह जी टोनी कमांडरी कोच ने उन्होंने सहयोग सदका उन्होंने शागिर्द ने सारे इलाके के नौजवानों ने जिहड़ा है बड़ा शानदार उपराला किया नौजवान वर्ग ने जिहड़ी सेध दित्ती है इस आनंद तुसीं पिछले साल भी माने और इस साल भी चोटी दे आए कुमंत्री खिलाड़ियों का आज जो ही जोहर देखोगे दोनों ही चौनी जी के नाल कालानाथपुर साडा वीर बीस का कुमंत्री पद्धर से कबड्डी के विच नाम
ਵਧੀਆ ਖਿਡਾਰੀ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਨਾਮਵਰ ਕੋਚ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸਕਸੈਸ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਬਦਨੀ ਦੇ ਟੀਮ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਖਿਡਾਰੀ ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਖਿਡਾਰੀ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਪਲੀਜ਼ ਉਹ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਦੇ ਹੋ ਜਾਣ ਬਦਨੀ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਖਿਡਾਰੀ ਬਾਕੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਪਲੀਜ਼ ਉਹ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਦੇ ਹੋ ਜਾਣ हल्का जा चुकिया नौजवान खिलाड़ी करता हुआ फुल वर्गा टच रणुआ कालखर पिंड वाला इस वे मैं देखता भी पहले ही पॉइंट जिहड़ा अपनी टीम दे हिस्से जोड़ जोड़ के लो दूसरी कबड्डी पाउण दे लई गुरविंदर समाज भाईचंद दी धरती दा नौजवान खिडारी लो सामना जा रंग इस नौजवान खिडारी दा ला हाथां नूं हल्की कली सामने मैं वेखदा वी कलहरी मोर बणिया पिया है सामने नौजवान मैं वेखदा वी इस वेले अमन जनेतपुर वाला ला यफा अपनी टीम लई एक अंक दा होर वाधा कर चुका है कि खेडां विचों खेड कबड्डी शान पंजाबीआं दी सेठी रत्ते वाल की धरती का अपनी टीम से जोड़ता होया कालका की टीम एक अंक का होर वाधा कर दे चलो नौजवान लवली पत्तो ਹੀਰਾ ਸਿੰਘ ਲਓ ਅਸਵੇ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੂਝਦਾ ਹੋਇਆ ਪੁੱਲੇ ਪੁੱਲੇ ਕਦਮ ਨੌਜਵਾਨ ਖਿਡਾਰੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਵੱਧਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਬੇ ਹੁਣੀ ਮੁੱਖਾ ਨੂੰ ਤਾਅ ਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾਰੀ ਲਵਲੀ ਦਾ ਬੋਲੇ ਹਰਤਾਵਾ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਖਿਡਾਰੀ ਲਓ ਚੌਂਟੀ ਕਲਸੀਆ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਲਾ ਜੱਫਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਲਈ ਇੱਕ ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਚੱਲ ਬਈ ਮੰਨੇ ਆ ਪਾ ਫਿਰ ਕਬੱਡੀ ਟੇਕ ਲਓ ਹਰ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਮੰਨਾ ਰਸੀਨ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਸਿੱਖੀ ਲਿਬਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਪਹਿਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਕਲੈਰੀ ਮੋਰ ਬਣਿਆ ਪਿਆ ਕਦੀ ਖੱਬੇ ਕਦੀ ਸੱਜੇ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁਣ ਚਾਰ ਜਾਫੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੌਣ ਜਾਫਾ ਲਾਊ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਹੋਣਗੀਆਂ ਪਰ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਹਰਜੀਤ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਜਾਫਾ ਲਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਪੁੱਜਦਾ ਹੋਇਆ ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸਮੇਂ ਮੰਨਾ ਰਸੀਨ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਕਾਲਕਾ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਕਬੱਡੀ ਪੈ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੂਝਦਾ ਹੋਇਆ ਲਓ ਅਮਨ ਜਨੇਤਪੁਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਬੱਜੀ ਹੋਈ ਕੈਂਟੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਾ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਮੈਚ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਟੇਜ ਦੇ ਸਜੇ ਹੱਥ ਕਾਲਕ ਦੀ ਟੀਮ ਔਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਹਰਜੀਤ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਬਦਨੀ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਚੱਲ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪਾ ਫਿਰ ਕਬੱਡੀ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਲਓ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਖਿਡਾਰੀ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਹਰਜੀਤ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਬਦਨੀ ਦੀ ਤਰਫ ਤੋਂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਲਓ ਟੇਕ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਹੈ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਚਾਰ ਜਾਫੀ ਰਾਜਾ ਰਾਇਸਰ ਵਾਲਾ ਦੋਨੋਂ ਨੂੰ ਬਲ ਕੇ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਾਫਾ ਲਾਉਣ ਦੀ ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸਮੇਂ ਬਦਨੀ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੁੜਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਚੱਲ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਨਾ ਪਾ ਫਿਰ ਕਬੱਡੀ ਹੈਲੋ ਸਵਰਗੀ ਮੱਖਣ ਸਿੰਘ ਯੂਐਸਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ ਸਮਰਪਣ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ 'ਚ ਇਹ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਰਾ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਸਮੇਤ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਵੱਲੋਂ
इन्हों का इस परिवार का सारे का बहुत बहुत धन्यवाद। और शख्सियत सी जिसकी याद कदे भी भुलाई नहीं जा सकूगी। और इसे सदका उन्होंने दोस्तों ने सरदार जवन सिंह गरेवाल और उन्होंने सारी टीम ने बखर सिंह की याद में हमेशा कायम करने के लिए टूर्नामेंट आयोजित कराया। और अज भावें बड़ा खुशी अपना माहौल है पर उन्होंने पिछड़े दोनों ही नौजवानों इस मौके से शरदा के फुल भी पेंट करते हैं। स्वर्गीय बखर सिंह यूएसए और सरदार हरिंदर सिंह लुधियाना पूरी कोशिश की है पर सेठी पहले मैच की जी पहली वाटर ब्रेक अगले मैच दीम हो कबड्डी क्लब कबड्डी जो कि साढ़े दरम्यान हो रहा इन्हों सफल बनाने जिमें सारे वीर पता दविंदर सिंह मान निर्मल सिंह लीमा बाबा जगाली राजा जगाली तीरा चीमा सनी जोशी राजू रजवीर और रविंदरपुर जी का खास योगदान इन्होंने साढ़े बड़े बहन भरा हरप्रीत सिंह सोरू यूएसए तो अमित राज सिंह जगाली कनेडा तो इन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं रवि साहब। वाटर ब्रेक तो बाद जरा मैच शुरू हो चुका है पहली कबड्डी इंद्रपाल ने पा दी है पहला ही अंक जेड़ा अपनी टीम के लिए जोड़ दिता है नाल ही दूसरी कबड्डी पाने एक गोल्डी नाम के नाल जालिया जाता नौजवान खिलाड़ी मार पट के अंदरले पासे नू करारी थापी मैं वेखदा भी पोले पोले कदम जिहड़े हुण अगे नू वधदे जा रहे ने चार जाफी पूरी तैयारी दे विच ने लो सामने मैं वेखदा भी इस समय नौजवान ने वध के खुच पट्टी है जफा लाउण दे यतन कीते जा रहे ने बहुत ही प्यारा अंक जिहड़ा इस समय कालक दी टीम दे हिस्से जुड़दा होया एक अंक दा होर वाधा हुंदा होया कालक दे लई चल भई मन्ने पा फिर कबड्डी मन्ना रसीन चढ़दी बरेस मुसफुट गबरू लवी राजू रसीन वाला तेरा इस वे पेंडू इस वे कबड्डी पा रहा है लो लोड़े का जोश ते खरोस है पोले पोले कदम जिहड़े अगे नूं वधदे जा रहे ने हुण चार जाफी पूरी तैयारी दे विच ने इस वे मैं वेखदा वी नौजवानां दुश्मन नाल पंगा लईए एवें ना चले पईए बई नक्क विच दम करके रहीए होर कोई नौंदा नहीं इक वारी खुंझ के मेरा मुड़ के हथ आउंदा नहीं एक बारी बेड़ा खुंझ दे मुड़ के हथ नहीं आउंदा लो सामने हुण राजा राय सर वाला तार कहिंदा जफा मैं लाऊं इस वे नौजवान दा मुंडा हा तावा मानू इस वे कबड्डी पा रहा है लो तार नवे पिंड वाला जफा लाउण लई जुड़दा होया हुण हंडे नेड़े ने हुण पता लग जूगा जगदार तनौले वाला साडा वीर फैसले करदा होया बई अंक जिहड़ा इस वे लो ए मानू अपनी टीम दे हिस्से जोड़दा होया चल वे टोनी पा फिर कबड्डी टोनी इस वे फिर कबड्डी पाउण दे लई मैदान दे विच वध चुका है के टिक्कियां दे पुड़ वर गई है इक बई जिगरे गाडर ने जूझ जूझ के हंदियां दा टच करदे बाडर ने अज देवी प्याल प्रीता कोडा सांकर पिंड दा बई बोला लोखी देव हत्ता भी पूरी हिंड दा बई पहले समयां विच ना आउंदे इन्हां सितारां दे खेडण जोड़ा नाल कबड्डी पुत सरदारां दे लगा होया जोर बहुत ही प्यारा अंक जिहड़ा इस वे लावे टोनी कालक दे लई इक अंक दा होर वाधा करदा होया चल भी नौजवान पा फिर कबड्डी लो अगली कबड्डी पाउण दे लई बादनी दी तरफ तो
सामने नौजवान का बोले हटावा खिलार पावा मैं वेख दी कभी खबे कभी सजे होना हो चार जाफिया के बढ़ के नौजवान ने जफा लाने की पूरी कोशिश की है पर सवे हरजीत कबड्डी क्लब बदनी की टीम के हिस्से जुड़ा हुआ चल भी नौजवान पास कबड्डी अगली कबड्डी मार पट्टे करारी पापी मैं वेख ली नौजवान इस समय अगे चलिया लो हम चार जाफी हरजीत वर्ग सोनी वर्गे जफा लाने की पूरी तैयारी के लो दर्शक भी अभी चुक चुक मैच देख रहे हैं सोनी के नाल करदा होया दो दो हाथ पर जिहड़ा सवे लो एक कारक की टीम के हिस्से एक एक का होर वाधा हुंदा होया चल भी नौजवान पास कबड्डी बहुत ही प्यारा लगा है जफा इस समय सामने मैं देखता भी नौजवान खिलाड़ी पूरा जोर लगा हुआ एक एक कबड्डी पे पूरा जोर लगा हुआ कि अंक जिहड़ा कारक की टीम के लिए एक अंक का होर वाधा हुंदा होया चल भी इंद्रपाल पा फिर कबड्डी सरपंचां दा मुंडा है नौजवान खिलाड़ी इंद्र लो हाफ तो बाद जिहड़ा मैच शुरू हो चुका है काबल नाम इस नौजवान खिलाड़ी का सामने टाके नाल करदा होया दो दो हाथ पर नहीं होई सा नौजवान खिलाड़ी काबल अपनी टीम के लिए एक अंक का होर वाधा करदा होया चल भी टोनी पा फिर कबड्डी अगली कबड्डी पाने के लिए मैदान के टोनी मैं वेखदा भी ताबे बोलता होया हुण सामने चार जाफी पूरी तैयारी के इस वेले खिलारिया हुई बाबा नौजवान कभी खब्बे कभी सजे होता होया टोनी नाम के नाल जाणिया जांदा है नौजवान खिलाड़ी हरजीत कबड्डी क्लब बदनी की टीम के लिए एक अंक का होर वाधा हुंदा होया चल भी नौजवान पा फिर कबड्डी लो सामने अगली कबड्डी पाने मैदान के मैं वेखदा भी नौजवान खिलार पावा लो कभी अमन जनेर कोल वाला कभी मैं वेखदा भी तार कभी काका सामने हुण जफा टाउन लाऊ इस समय मैं वेखदा भी नाल ही भरिया पट नौजवान की भज्जी हुई कैंची इस समय हमें दूर ने लो 30 सेकंडा का समय कुछ पल बीत गए और कुछ पल बाकी ने जदो जद जारी दोनों ही खिलाड़ियों की पर जिहड़ा समय लो मेस कबड्डी क्लब कालक की टीम के लिए एक अंक का होर वाधा हुंदा होया हवा च लहराउंदे हुए रंग बिरंगे झंडे आजो आजो दा सुनेहा दे जा रहे ने नाल ही इंद्रपाल मैदान दे विच नथोहेड़ी वाला कालक की तरफ तो कबड्डी पा रहा है सामने चार जाफी के क्यों जाणियां नूं खड़के वई चैन बनाउणी पैंदी है कदी गुट तो फड़ के कैंची मित्रों पाउणी पैंदी है फिर मार के कोठी वाल 55 पाउणा पैंदा है बई गौडी खेड नहीं कोई मंत्र जोर लाउणा पैंदा है ये जोर ते जवानी दी खेड मेरे वीरो लाओ अंक जिहड़ा है सवे इंद्रपाल अपनी टीम दे हिस्से जुड़दा होया चल वे कावल सिंह पा फिर कबड्डी लाओ कावल सिंह अगली कबड्डी पाउण दे लई मैदान दे विच जूझदा होया सामने साडा वीर जगतार कनौले वाला अपने समय के प्रसिद्ध कबड्डी खिलाड़ी मेरे वीरो राणा साहब कबड्डी क्लब के कोच साहबान फैसले करी जा रहे हैं दूसरे पासे साडा वीर गग्गी लोपो वाला लाओ अंक जिहड़ा है सवे अमन जनेर पुरवाला अपनी टीम दे हिस्से जुड़दा होया चल भी नौजवान पा फिर कबड्डी के परमे डौले ते गजा नरमे नसाती बई गड्डे चंड ते बैठका मारियां ने कई सवेर उठ भजदे नहर दीआं पटड़ियां ते कईआं टिब्बिआं दीआं हिक्कां लताड़ियां ने पाले सोहणे ते सुंदर संडोल जोसे खिचियां बाघ नुबाबां दे तैयारियां ने खिचियां बाघ नुबाबां दे तैयारियां ने चन्ना कालक साडा वीर सारे नौजवान खिलाड़ी आसरे पाउंदा होया कबड्डी मेरे वीरो बहुत ही प्यारा जिहड़ा अपनी टीम दे हिस्से जुड़दा होया बड़ा आनंद आ रहा है चलदे हुए मैच दा सरदार अवतार सिंह जी बाबा साडा वीर लो नाल ही साडा वीर राजू रसीद वाला ज्योति साडा वीर तीरा चीमा साडा वीर कालक वाले बड़ी देण खेड कबड्डी दे लई लो सरदार दविंदर सिंह जी मान साहब बैठे हुए आनंद मान रहे ने बलविंदर सिंह जी यूएसए वाले सरदार श्री रविंदर पुरी जी बैठे हुए ने बहुत बहुत धन्यवाद सब
ਆਪਣਾ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਲਓ ਪਈ ਹੋਈ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਹਰਜੀਤ ਸਿੱਖ ਸਰਦਾਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਜੱਫਾ ਪਰ ਇਹ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕਾਲਖ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਚੱਲ ਵੀ ਪਿੱਟੂ ਪਾ ਫਿਰ ਕਬੱਡੀ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਰ ਪੱਟ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਖਿਡਾਰੀ ਨੇ ਪੋਲੀ ਖਾਪੀ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਵੱਧ ਚੱਲਿਆ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫੜਿਆ ਗੁੱਟ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਕੰਧੇ ਦੂਰ ਨੇ ਹੁਣ ਖਾਦੀਆਂ ਖੁਰਾਕਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮਿਹਨਤ ਮੁਸ਼ਕਤਾਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਵੱਜੀ ਹੋਈ ਕੈਂਚੀ ਪੁੱਠੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਾ ਲਈ ਪੁੱਠੀ ਕੈਂਚੀ ਬਾਲ 55 ਵਾਲੀ ਲਓ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਸਵੇ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕਾਲਖ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਅੰਕ ਦਾ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਹੁੰਦਾ ਹੋਇਆ ਵਾਟਰ ਬ੍ਰੇਕ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਨਾਲ ਹੀ ਥੋੜਾ ਸਮਾਂ ਇਸ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਮੈਚ ਦਾ ਬਾਕੀ ਹੈ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਦੀਆਂ ਦੋ ਅਗਲਾ ਮੈਚ ਹੋਵੇਗਾ ਹੈਲੋ ਹਾਂਜੀ ਗੋਗਨਾ ਜੀ ਇੱਕ ਦਰਸ਼ਕ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਬਿਨਾਂ ਆਈਡੀ ਤੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਟੇਜ ਤੇ ਨਾ ਆਵੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੁਛ ਐਨਆਰਏ ਭਰਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਸਰਵਪ੍ਰਥਮ ਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਦਿੱਤਾ ਮਿਸਟਰ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਹਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਅਸ਼ੀਨ ਸਾਡੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਮਿਸਟਰ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਿੱਲੀ ਇਟਲੀ ਤੋਂ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਜੋ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਕਬੱਡੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਅਮਰ ਰਾਜ ਸਿੰਘ ਰੰਗੀ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸੂਰੂ ਯੂਐਸਏ ਤੋਂ ਮਲਕੀਤ ਦਿਓਲ ਜੋ ਕਬੱਡੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਆਨਟਰੀਓ ਦੇ ਸ਼ਿੰਦਰ ਬਰਾੜ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਰਵੀ ਸਾਹਿਬ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਜ ਦਾ ਇੱਕ ਖੇਡ ਮੇਲਾ ਮਾਲਵਾ ਟੀਵੀ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਮਾਲਵਾ ਟੀਵੀ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਇਹਨਾਂ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸ਼ਰਮਾ ਸਟੂਡੀਓ ਵਾਲੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਹੋ ਜਾਣਾ ਦੋ ਮਿੰਟ ਬਾਕੀ ਨੇ ਕਾਲਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਮਾਲਪੁਰ ਵਾਲੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਦੋ ਮਿੰਟ ਬਾਕੀ ਨੇ ਬੈਦਵਾਨ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕੁੰਬੜਾ ਵਰਸਜ ਹਰਜੀਤ ਤਲਵਾਰ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਜਗਰਾਉਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਇਸ ਰੰਗਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਚੱਪਾ ਚੱਪਾ ਧਰਤੀ ਜਿਹੜੀ ਖੇਡ ਮੇਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਹਿਕੀ ਪਈ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਪਰ ਅੱਜ ਇਹ ਅਹਿਮਦਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰਾ ਮਾਲਵਾ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਿਛੜੇ ਹੋਏ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਵੀਰ ਮੱਖਣ ਸਿੰਘ ਯੂਐਸਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਬੱਡੀ ਦੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਤੱਕ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਵੀਰ ਸਵਰਗਵਾਸੀ ਸਰਦਾਰ ਹਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨ ਆਪਾਂ ਹਿੰਦਰ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਰਪਿਤ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਵੱਡਾ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਗੁੱਡੂ ਬਾਬੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਵੇਂ ਧੀਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਰਾਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਐਨਆਰਆਈ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਔਰ ਲੋਕਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਰ ਵੀਰ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਕਰਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਤੀਸਰਾ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਮੇਨ ਸਟੇਜ ਦੇ ਸੱਜੇ ਹੱਥ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਆਪਣੀ ਖੇਡ ਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਰ ਸਿੰਘ ਕਬੱਡੀ ਅਕੈਡਮੀ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਉਹ ਮਹਾਨ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀ ਹਰਜੀਤ ਫਰੈਂਡਜ਼ ਕਲੱਬ ਪੱਤੋ ਹੀਰਾ ਸਿੰਘ ਦੀ ਟੀਮ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਬਰਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਲਓ ਜੁੜੀਏ ਇਸ ਮੈਚ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਕਿ ਪੱਟਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਨ ਹੋਵੇ ਡੌਲਿਆਂ ਤੇ ਮਾਣ ਹੋਵੇ ਖੇਡ ਦਾ ਕਬੱਡੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਵਾਨ ਹੋਵੇ ਜੋ ਖੇਡਣ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੱਖਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੋਵੇ ਸਤੋਵਾਲ ਪਿੰਡ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਪਿੰਡ ਹੈ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਪਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਮਿਹਰ ਕੀਤੀ ਵੀ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੜ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਬਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਮਸਲ ਫਟ ਗਿਆ ਪੱਟ ਤਾਂ ਬੜੀ ਦੇਰ ਬਾਹਰ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡ ਦੇ ਗਰਾਊਂਡਾਂ ਤੋਂ ਮਾਲਕ ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਕਦੀ ਇਹ 2007 ਵਾਲੀ ਕਬੱਡੀ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡੇ ਲਾ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀਆਂ ਮਾਰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਲਾ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਗਗਨ ਤੇ ਇੱਕ ਧਰਤੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਮੰਗ ਸੂਰਜ ਦੇਵਤੇ ਤੋਂ ਸ਼ਕਤੀ ਬਾਵਾ ਖਲਾਰ ਦਾ ਹੋਇਆ ਮੁੱਠੀ ਪਰ ਸਰੀਰ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਚਾਰ ਜਾਫੀ
सरदार सुरिंदरपाल सिंह जी टोनी कालख वाले जिन्हों का बड़ा बड़ा योगदान है इस कबड्डी कप के लिए। ला अगली कबड्डी कलोटी पिंड का बिल्लू के नाम के नाल जाना जाता है नौजवान इस समय खेड मैदान से इस हंध्या टेक के मथा जाफिया के वाल नजर मराई उस नौजवान ने जिथे बहुत ही सत्कारयोग वीर सनी जोशी जी राजू जी रशीन वाले बलजीत सिंह जी कनेडा तो सरदार गुरजीत सिंह जी गोगना इन्हों भरावान का बड़ा बड़ा अहम रोल है इस कबड्डी कप के लिए। ला अगली कबड्डी पाउण के लिए इस समय साधु सिंह बराड़ का चंडिया हुआ नौजवान खेड मैदान के वाधा हुआ है। सरदार निर्मल सिंह जी निम्मा कंगड़वाल पिंड मिलन पैलेस बड़ा मशहूर है। ला सामने नोना भैनी बरिंग वाला इस समय शेरां की पई हुई टक्कर के टक्कर पै गई शेरां की लोगी तकते खेड मैदान के लागे खड़ के थम वर्गिया छातियां ने खड़ के बिच पारे दे अड़के खड़ के बिच पारे दे अड़के ला चीन की कंध बनता हुआ भैनी बरिंग हिस्से एक अंक का होर वाधा करता हुआ। सरदार अवतार सिंह जी बाबा दविंदर सिंह जी मान राजा जंडाली जी धीरा चीमा जी सारे वीर का बड़ा धन्यवाद। लो समय चितपाल काला बवाणी वाला आ समय पाई हुई कबड्डी फड़िया हुआ नौजवान ने धौल पर रख के हाथ पर फिर कलावा जहा भर लिया हूं देखते भी मुंडा हाथ नहीं टिकन दिता पिंडे सामने पलैन कहते भी पूर्ज कोशिश करता हुआ डकन की इस नौजवान आ खड़ारी पर मातपुरिया काला घोले के नाल रल मिल के इशारे करते हुए पॉइंट राणा साहब की टीम के हिस्से जुड़ता हुआ। लोग गीतों की लोग कलियां की गल करिए कौलदीप मानक ने दुनिया के मशहूर कर दिता जलाल पेंडू अजमेर जलाल वाला इस समय अपनी टीम के हिस्से का होर वाधा करता हुआ। ला अगली कबड्डी पाउंदरी सुखा खेल मैदान के वाधा हुआ प्रसिद्ध कबड्डी खिडारी सेंटी शोकरा पिंड वह भी विशेष तौर पर पुजा हुआ साडा वीर भावें कालख के चन्ने की गल या छिलके की ला मार के थापी नौजवान इस समय इशारा करता हुआ भी आह पॉइंट राणा साहब की टीम के हिस्से जुड़ता हुआ। बुरे दीवाने पिंड ने इस साडे वीर का रिचमेंड कबड्डी क्लब की बहुत ही सत्कारयोग शख्सियत ने वो भी विशेष तौर पर पुजे हुए हैं। ला सामने मरु कलोटी पिंड का एक कहते मकंदपुरिया सोनी खेड खेडता पर आ नौजवान कहते भी बतौर जाफी अपनी वधिया खेड का प्रदर्शन करता हुआ लवली अपील करता। ला अगली कबड्डी पाउण के लिए कीपा सतोवारी है कि डाले उत्ते शेर है सतोवार के कीपे दे मार्क आपी नौजवान हल्का जहा झुकाया शरीर न चार जाफी बिल्कुल पूरी तैयारी के विच ने चौं दे विचों बाद के एक ने कोशिश करनी की ला सामने उपती धूर मिट्टी की पर आ पॉइंट वेखते भी सद्दोवाल के कुलदीप नौजवान के हिस्से जुड़ता हुआ चन्ना जोर जवानी का आ गया हर जोबन का चढ़ के सरदार जवर सिंह जी गरेवाल जिन्हों का अहम रोल है इस कबड्डी कप के लिए। मखण की जे गल करिए भरावान वर्गा प्यार उन्हों का साडे कोल विछड़े हुए वीर की याद में भावें अमेरिका के खेड मेलों की गल हो इस कहते भी दूसरे मालवा कबड्डी कप की पर आ पॉइंट कहते भी जंडी पिंड का जीता नौजवान अपनी टीम के हिस्से जुड़ता हुआ चल भी बिल्लू पा फिर कबड्डी नौजवान कलोटी के भावे बेबे की गल या मास्टर भुपिंदर सिंह की या कुलविंदर की या बिले की या सुख की खेड करते हैं ला भावें तो जस्सी मेली उन्हों की गल हो ला बिल्लू अगली कबड्डी पाने के लिए खेड मैदान के वाधा हुआ तरिया हुआ धौल पर हथ और हंध्या वालू कूच इस तो नैक्सट मैच जगतार मखण ते बाबा हैलो साढ़े दरम्यान कुछ होर शख्सियत इतने विराजमान हुई है जिन्हों के सरदार भगवंत सिंह बोल सबका सरपंच सीनियर अकाली लीडर ने और श्री खुशी मामा जी कौंसलर अहमदगढ़ और अकाली आगू पाली छड्डा इन्हों सारे प्रबंधकों का बहुत बहुत धन्यवाद। रशीन तो सरदार सेठ सिंह मैंबर पंचायत ने वह भी आए हैं उन्होंने भी बहुत बहुत धन्यवाद। ਇੱਕ
दर्शन सिंह बीबी पहुंचे थे नाल उन्होंने मित्र ने उन्होंने बोल दर्शन सिंह डीपी नाल जसवंत सिंह बोले सरदार दर्शन सिंह जी डीपी और सरदार जसवंत सिंह वो भी विशेष करके हाजरी लवा रहे ने उन्हों का भी बहुत बहुत धन्यवाद जिहड़ियां टीमां इदो पहला मैच खेल के गई ने उन्हों का जिहड़ा बंदा सन्मान आ वह प्रबंधकों तो आके लै जाण टीमां दे जिहड़े इंचार्ज ने प्रबंधक ने उन्होंने भी शिफ्ट 10-20 मिनट तक शुरू होने वाली है दिलों तो ट्राली चली हुई है लंगड़ बड़ा बरतना कोई ऐसी गल नहीं लो जथेबंद सत्कारयोग पुरी साहब अपनी कलम के द्वारा इस कबड्डी कप का लेखा जोखा करनगे मीडिया के राही वखो वखरे पेपर के राही उ पुज रही सत्कारयोग शख्सियत जी एल आख रहे हैं लाओ ये पॉइंट वेखते भी बब्बू लसाने पिंड का नौजवान फिर इस समय अपनी टीम के हिस्से जुड़ता हुआ अगली कबड्डी पहुंचन इस समय फिर खेड मैदान के वाधा हुआ चार जाफिया इस समय सामने दे सुरताल के घूमती हुई चौ जाफिया की चैन के धनौले पिंड का जथों का जगतार बड़ा मशहूर कबड्डी खिडारी पर कहते भी कलोटी वाला कि कोशिश करता हुआ लो अगली कबड्डी पाने लिए सद्दोवाल का कीपा खेल मैदान के वाधा हुआ जिमें झनेर के प्रेम की भी गल की अंग्रेज अली ने अपने गीत कहते भी सद्दोवाल के कुलदीप की भी गल हुई ललिया के संदीप की भावें नवे पिंडिए भिंदर की लो आह पॉइंट वेखते भी सद्दोवाली कीपा नौजवान अपनी टीम के हिस्से जुड़ता हुआ अगली कबड्डी पाने लिए कांगड़ पिंड का यह नौजवान खिडारी पिंदर के नाम के नाम जाना जाता है इस समय खेल मैदान के वाधा हुआ सोनी खेड खेडता यह नौजवान हरजीत फ्रेंडरी क्लब पत्तो हीरा सिंह की टीम के लिए सामने चार जाफिया के राणा साहब की टीम के हिस्से अंक कौन जोड़ू यारो धनौले का बिकी कोशिश करता पर पॉइंट बिंदर कांगड़ वाला अपनी टीम के हिस्से जोड़ता हुआ ला अगली कबड्डी पाप इस समय काला बवाणी पिंड का नौजवान खिडारी खेड पदर भावें गाचिया ने भी खेड की गल हो बड़ा मशहूर नाम है खेड कबड्डी का हेलो उत्ते मारू भी आके कोई रोड आके मैच खत्म हो कर दी हेलो बूटा पाती तकड़ा लाजौखा अपनी टीम के हिस्से एक अंक का होर वाधा करता हुआ निम्मा साड़ा वीर जिहड़ियां टीमां लूज कर रही ने और उन्होंने जो प्राइज आ उन्होंने कोचर साहबान इन्हों संपर्क करके प्राप्त कर लैन लाओ आ पॉइंट का इशारा काले का इस तो अगली कबड्डी पाने भरी पनाचा वाला नौजवान खिडारी कीपे सद्दो वाले के लिए निम्मे दे वल्लों 100 रुपये के मान सम्मान जिहड़े पुजदे कीते गए ने विशेष तौर पर धन्यवाद लाओ अगली कबड्डी पाने लिए खेल मैदान के वाधा हुआ नौजवान खिडारी लाओ जस्सा भरी पनाचा का और नाल ही अपील करता हुआ डबल टच की आए पॉइंट वेखते भी जस्से नौजवान के हिस्से जुड़ता हुआ लाओ ये अगली कबड्डी पाने लिए घंटा इशारा और इस तो अगला मैच जिहड़ा खेडा जाना हरजोपीए के मान सम्मान होंगे दूसरे हाफ के पहले पॉइंट से ला कमांडो या फिर कोई दूसरा खिडारी पावेगा कबड्डी और सामने बद्री का है गुरमेल सिंह हैंडीकैप्ट है नौजवान भावें बॉडी का थले का भाग जिहड़ा बिल्कुल डेड हो चुके हैं फिर भी जिन्ने कि जोगा है अपनी कला का प्रदर्शन करता हुआ इस खेल मैदान ला जस्सा भरी पनाचा वाला अगली कबड्डी पाने वाली फिर खेल मैदान वाधा हुआ ला कोशिश की सामने इस नौजवान ने खिलाड़िया मामा जाके चार मामा के पली पुतों के हुण कौन दो हथ करने अगे आता इस खिडारी दे ला अर्जुन के तीर वगू सीधा हथ खड़ा करता हुआ यह नौजवान अपनी टीम के हिस्से एक अंक का होर वाधा करता हुआ लो अगली कबड्डी पाने लिए कमांडो
इस समय खेड मैदान के वाधा हुआ सोनी खेड का प्रदर्शन कर दिया दोनों टीम लाओ देखते भी कौन खिंचू गिटे कौन पाऊ जूड़ जिया जा कौन कहते भी समेत सोनी दे वांगरा चीन की कंध बनजू जा भिंदर नवे पिंडिया के बागू बब्बर शेर कौन बनजू ना सामने जीता झंडी वाला पर नौजवान हाथ नहीं टिकन दे रहा अपने पिंड से वधिया खेड का प्रदर्शन करता हुआ ला अगली कबड्डी पाने बब्बू है उसके खेल मैदान के वाधा हुआ मार के परते थापी नौजवान खिलारता हुआ बाबा कभी खब्बे कभी सज्जे कभी बचकार टच करने लिए मन के सोच विचार होगी चौजाथियों के कौन टकदा पर मातपुरिया काला इशारा करता बिया पॉइंट राणा साहब की टीम के हिस्से जुड़ता हुआ लो अगली कबड्डी पाने के लिए उसने जलाल का अजमेर सिंह दुनिया के मशहूर कर दिता कुलदीप मानक ने उस पिंड गायकी दे और खेड कबड्डी के कहते भी इस अजमेर ने लक लोटी वाला किंदा कोशिश करता हुआ पर सफलता कदम चुमती हुई इस नौजवान खिडारी दे एक एक पॉइंट बड़ा कीमती है इस मैच का इस मैच के जितने वाली टीम सैमीफाइनल का मैच होगा कालख की टीम के नाल सरदार सुरेंद्रपाल सिंह जी टोनी मनमोहन सिंह जी पप्पू धीरा चीमा जी चन्ना कालख जी उन्होंने टीम ला समरे सदों वाली कुलदीप अपनी टीम के हिस्से कंकड़ा होर वाधा करता हुआ सोनी सेहत गुंदी गुंदवा शरीर साहिल जिंदल म्यूजिक एक सेकंड अभी कितनों बार जिन्हें जब फैला होगा कीपा जिन्हें रेडम और फॉल पर जो था रेडम फीना साडा वीर महाराजा आर्केस्ट्रा वाले कहंदे कीपा जिन्हें पॉइंट लवे उन्ने ही सौ सौ बिकी धनौले वाला जिन्हें जफे लावे उन्ने ही पांच पांच सौ रुपये मार किए जाएंगे इस खिडारी दे साहल जिंदल म्यूजिक टॉप की तरफों आ रेट से सौ रुपये के मान सम्मान ने जिहड़ा भी पॉइंट प्राप्त करता जिंदल जी की तरफों ला सामने पई हुई कबड्डी बड़ी दूर तो ट्राई की नौजवान ने ला आ पॉइंट वेख रहे भी काला गवारी वाला नौजवान अपनी टीम के हिस्से जुड़ता हुआ हैलो बिंदर कांगड़ पिंड का यह नौजवान खिडारी फिर असमें खेल मैदान के वाधा हुआ कि छड़ते छोटिया वीरा करनी रीस शराबियों की आवेख पटाके पेंदे कौड़ी खेड पंजाबियों की आवेख पटाके पेंदे कौड़ी खेड पंजाबियों की पंजाबियों की हरमन प्यारी खेड कबड्डी बलिहारे जाइए जिन्होंने हेलो लाओ समरे जस्सा भरी पनैचा वाला अगली कबड्डी पाने लिए खेड मैदान के बढ़िया हुआ शनि जोशी जी दविंदर मान जी कीपे सद्दोवाले के लिए बड़े मान सत्कार पुजते करते हैं विशेष तौर पर धन्यवाद लाओ अगली कबड्डी पाने के लिए खेल मैदान के कौन वक्त कमांडो के नाम के नाल जाना जाता पहले ट्राई की झंडी के जीते रहे सनौजा को टक्कर दी लाओ सामने कमांडो इसमें अगली कबड्डी पाने लिए खेल मैदान के वाधा हुआ ना ही इसमें कलोटी वाला मरू कोशिश करता हुआ इस नौजवान को टक्कर दी इको जे शरीर ने रंग भी इको जहा पर एक धावी एक जाफी लाओ आ पॉइंट मनु कलोटी वाले का निमे वीर की तरफों सौ रुपया इस मनु के लिए भी मान सम्मान ने जो होर जुड़ते हो विशेष तौर पर धन्यवाद शनि जोशी जी सरदार बलविंदर सिंह जी जंडाली कीते के लिए होर बड़े मान सत्कार पुजते करते हैं विशेष तौर पर धन्यवाद ला जलाल वाले अजमेर की गल सामने पई हुई कबड्डी से दनाली मकंदपुरिया कोशिश करता हुआ जोश होश के नाल खेडी जाने वाली खेड कबड्डी के तख्त पहुंचे जुस्से ने मजबूत जवानों के मार थापिया खेडण गभरू बिच मैदानों के राजे खेले सड़के जाइए खेड कबड्डी के जोश जान ते फुरती ने तापेज कबड्डी दे जोश जान ते फुरती ने तापेज कबड्डी दे बड़ी होशियारी दे नाल जोश दे नाल जान दे नाल उस्तादां दीआं मारां झलणीआं पैंदीआं ने मेहनत मशक्कतां करनीआं पैंदीआं ने नौजवान की पर आ पॉइंट वेखदे भी कीपा सद्दो वाली आ अपनी टीम दे हिस्से जुड़दा होइआ बोल दी वधिया
75 किलो भार वर्ग का माझा ते मालवा शो मैच होगा ठीक 5 बजे का समा जिहड़ा इन्हां दोनों टीमों का नोट कर लिया दोनों टीमों के प्लेयर दे ला अगली कबड्डी पाउण दे लई काला बवाणी वाला आ उस समय फिर खेल मैदान दे विच वाधा होया बड़ी धुम है इस नौजवान की खेड कबड्डी दे विच ला कोशिश की नौजवान ने पर सफलता कदम चुमदी हुई इस बवाणी वाले काले नौजवान खिडारी दे ला अगली कबड्डी पाउण दे लई रामे वाला लवली नौजवान खेल मैदान दे विच वाधा होया छोटी उम्र बड़ी पुलाग है खेड कबड्डी दे विच यारो चौं जाफियां दे विचों वेख ले भी कौन दो हथ करन दे लई आऊ अगे ला चंडी वाला नौजवान कोशिश करता होया पर सफलता कलम चुमदी हुई इस नौजवान खिडारी दे ला इस नौजवान दे लवली दे लई भी निम्मे वीर की तरफों होर 100 रुपये के मान सम्मान पुजे ने विशेष तौर पर धन्यवाद ला अगली कबड्डी पाउण दे लई जस्सा भरी पनाचा वाला खेड मैदान दे विच वाधा होया विशेष तौर पर पहुंचे ने रणजीत सिंह अछीर तो जीवन सिंह गंगाली तो दर्शन सिंह जी और गुरजैन सिंह जी कंगना तो सरदार अवतार सिंह ओवरसीयर मिस्टर विजय वर्मा जी सरदार गुरजैन सिंह जी आरतिया कंगना तो शेर सिंह जी पांचल छीन तो और सरदार सरबंद सिंह गरेवाल जो कि मशहूर ने गरेवाल कार बाजार एंड प्रॉपर्टी एडवाइजर तौर पर असं इन्होंने सारे सदन का विशेष तौर पर धन्यवाद करते हैं और एक बार फिर मैं धन्यवाद करता सरदार जबर सिंह और मिस्टर बलविंदर सिंह यूएसए का रेफरी साहब कह रही हेलो हेलो सरदार सुखविंदर सिंह जी नीडू इस तो जो पहले जत्था लाया पत्तो हीर सिंह के खिलाड़ी के लिए 500 रुपये के मान पुजे करते हैं विशेष तौर पर धन्यवाद ला अगली कबड्डी पाने लिए बवाली पिंड का एक काला नौजवान खेड मैदान के वाधा होया सोनी खेल का प्रदर्शन ट्रैक्टर वाले ने जोड़े तो पानी का छिड़का कर देंगे जब तक अंबी हुरूर इंटरनेशनल कबड्डी क्लब हेलो मोगे की टीम जल्दी ग्राउंड के पहुंच जाए प्रोफेसर साहब तुम प्लीज हेलो साढ़े बेटे पहुंचे ने विशेष तौर पर राम भिंदर तरीके जगदीप रशीन डॉक्टर तस्वीर सिंह रशीन गुलाम मोहम्मद जंगाली तो और मनजिंदर सिंह बिटा रशीन तो इन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद अगले मैच दोनों टीम लैना पोजन साढ़े दरम्यान होर शख्सियत इतने हाजिर हुई है उन्होंने तो खिडारियों आशीर्वाद वाला वो जान पछाण कर सब तो पहला मैं बेनती करना श्री खुशी मुहम्मद कौंसलर अहमदगढ़ सरदार सुखदेव सिंह जी मान सरदार कुलिकर सिंह रैकोट सरदार भगवंत सिंह बोल सबका सरपंच राणा रंगिया जी और भिंदर तरीके तो सारे इन्होंने बेनती है कि टीम जान पछाण कर आओ जी प्रबंधकार एक यादगारी फोटो भी उन्होंने करवाओगे बैठो जी Thank you.
हेलो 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 डॉक्टर सुनील हिंद जी जिन्हों का इस टूरनामेंट हेलो बड़ा बड़ा योगदान है डॉक्टर सुनील हिंद जी स्वर्गीय हरिंदर सिंह जी मान जिन्हों प्यार हरिंदर कहते उस नौजवान समर्पित है ये गुरु महाराज के कल पुख के भाणे ने गरेवाल परिवार को पूछ के देखिए बलविंदर सिंह जी जंदाली उन्होंने हिरदे तोड़ के देखिए हिरदे दुखी ने बलूंदरे पे ने बड़े दुख की गल है पर वह भी बहादुर होंगे ने जिहड़े अपने विछड़े दोस्तों की याद के विच कुछ ना कुछ करते ने शैल बन के झोंबे लो निकल दी शेर मिया झोंबे लो निकल दी शेर मिया सिख सिख गबरू मन दी पहले वटी जीता जंदी वाला पैनी बड़िंगा वाला नौना नाली तो नाली मुझे मुकुरी आया देखता भी गुरमीत चारे जगबरू मुकाबला देखो एक पास चढ़ दी परे दे मसासी एक साल दी उम्र होई ओ सूचना जाता नौजवान पहुंच लगे दशमेश कबड्डी क्लब काल का हिस्से एक अंक का वादा करता हुआ उधर वर्मा काला कहता भी जो भी अमना हथूर वाला कबड्डी पाऊंगा 100 रुपया भी आले दे रहा है 500 रुपया भी दे जपर सिंह गरेवाल वालों 500 रुपया सुखविंदर सिंह डीडू गरेवाल 500 इस नौजवान की खेल के ऊपर जिमें भी पांच लै लिया 500 ही गबरू के खाते जुड़ जाना है एक पास मैं देखना भी दशमेश कबड्डी मेला बकाल खड़ा खड़ा रही नौजवान कोशिश कर रहे और दूसरे पास एक जोड़ बस तो फड़ा गबरू 500 रुपया तेरे बाकी नौजवान है संत ईश्वर सिंह कबड्डी अकैडमी राणा साहब का नौजवान खिलाड़ी अवतार सिंह जी बाबा भी कह रहे हैं बाकी मेरे लिए थोड़े थोड़े पिछले आ जाओ आज सारे गरेवाल साहब स्वाद आ गया और अगली कबड्डी हरमन दी दशमेश कबड्डी क्लब कालख का खिलाड़ी उधरले पासे जंडी वाला जीता जिथों का काला बड़ा मशहूर है और जिथों के प्रसिद्ध कमीशनर करनैल सिंह जी पार साहब के नाल तुहानूं बुजुर्गों नूं याद होना है एक हुंदा सी रणजीत सिंह सिद्धवा वाला है एक हुंदा सी चंद सिंह जंडी वाला गुरमुख सिंह जी यूएसए ते गुरमुख सिंह जी छपा 100 रुपया डॉक्टर छपार वाले वाला भी 100 खान वाह भाई वाह डॉक्टर साहब सब पंजाबी कह लो रे ओ बैजा बैजा केडा कान है ये सारा छपार वाला कान है काला खराबी की नजर है अगली कबड्डी देखो सामने रिकी दी दशमेश कबड्डी मेला बकाल दसवें पातशाह दशमेश कहा गया कलगीधर कहा गया पातशाह दरवेश कहा गया नौदे पासे नौजवान रिकी हेलो हेलो ला भी नौने आया इधरों कह रहे भी रिकी ने कबड्डी पाई होगी तो नौना सामने भैनी बड़ेगा वाला फिडू के राणे पंज का ढेर हो गया फिडू के राणे पंज का ढेर हो गया अगली कबड्डी बिल्कुल सामने नौजवान रिंकू बड़ा छोटा खिलाड़ी है सिरे का मैच है सिरे की बाजी है अगली फिर सेठी दी एक कहते भी रइये का सेठी बड़ा मशहूर होया एक हरिपुर आनंदपुर का सेठी आस्ट्रेलिया की खेलता एक सेठी हुशियारपुर एक सेठी शहीद भगत सिंह नगर बस मुकंदपुर का खिलाड़ी कटारी बटारी के लागे कहते नौजवान का पिंड है पन्नू साहब का पिंड है और अगली कबड्डी कंप्यूटर के तौर पर जानी जाती पन्नू जी उधर पास नौजवान
ਗਿਆਨੀ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਣੀ ਜਿਵੇਂ ਕੌਂਕਣ ਨੇ ਉਡਾਨ ਭਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੰਡਾਲੀ ਸਾਹਿਬ सिरे दी टक्कर सिरे दा मुकाबला टॉप दे रेल में पाई है कबड्डी पर सामने जाफी हत्थ दे शिकारी जो नौजवान भाई सिरे दी खेड खिलार के सुखा खडूर वाला खडूर बड़ा मशहूर कबड्डी खिलाड़ी कि कलसियां दा जोगी और रायसरिया जगराज सोरे वाला मनजीत और बाह जोगी और छूकदा जांदा नौजवान गंदा हवा नु स्वाद आ मेरा ख्याल है काले हां जी जगतार सिंह ठीक ही है जो भैया ने फैसला किया है बड़ा सोशल की पॉइंट पे स्पष्टी चाहिए था नजर आ रहा है पॉइंट बात की जगह पे बैठ जीता सुनाओ जो दे अगली कबड्डी फिर नौजवान रिकी जी मुंडे ने मेरे ख्याल है काले सांस लगी है लहू हार हुआ गया उधर सला वीर उधर सारा बारा वीर कनेडा तो आया नौजवान संत ईशर सिंह कबड्डी अकैडमी ने जोश भरिया अपनी टीम के लिए वैनकूवर सरी तो आया है नौजवान वीर एक एक रेड एक एक पॉइंट एक एक जफा कमाल दिल में लड़ वाला जफा उठो सुनो
और टूर्नामेंट अब इस लोकेशन से हो रहा है। ये निर्मल से बढ़िया चीज है। दविंदर सिंह दविंदर सिंह मान अवतार सिंह बाबा जनाली कृपा करो स्टेज से आइयो। सुखविंदर पाल सिंह नीडो आओ जल्दी जरा यार यार निर्मल सिंह जेडिया मैं ये नाम बोल रहा कृपा करके स्टेज से आओ। इन्हें बंद सम्मान करना मनी ढूरकोट मनजीत सिंह मां हरभजन सिंह जुगे सोनी जलानी सरपंच परमिंदर सिंह गुरमत सिंह छपाल हरजिंदर सिंह हरिंदर सिंह रशीद पर अगले हाफ देखते कि अंकड़ा कड़ा क्लोज होता है। मैं भी पुत्र इस मैच के खत्म होंगे काफी निर्मल सिंह ने कहा चल मिनट के बाई तो माया के जत्थे भी फड़े कोई नहीं पहला पहला करतब कर ला बहुत बहुत धन्यवाद जंग जितना वापस और करके दी कोशिश सफल हो गई है। और मेरा ख्याल है हाँ गेरा लाला ने चक्कर किसी ने रोटा दाल किसी ने बोटा दाल जिंदगी चक्कर है सदा महान कबड्डी प्रमोटर मेरा ख्याल है कि मुने मुने लेके चन्ना ताल के दीपे वीर दा है एक प्यारा वीर जिथे भी मेरी बात सुन जा मेरा बेनती रे सुरेंद्र पाल सिंह जी भी होना रोड निम्मे होना ने बेनती है भी साडे नाल संपर्क करे नजर पास ए राय सरिए जुवराज की गल करते थे संतरा उदासी की याद आए कलाबी गली दी कि साड़ी गली विच चोरियां दा होका नहीं ना मेरा बन जा रहा है मगदा रही वे सूरजा कमियां दे वेड़े महान इनकलाबी कवि उधर पासे मैनू लगदा वी एक लोटी दा एग्जांपल इंटरनेशनल सुख संधीर बड़ा प्यार करदा वी साडे इस नौजवान ने संत ईश्वर सिंह कबड्डी कबड्डी राणा साहब ने खेल दे दुनिया में रोशन किया है। लो बिल्लू मारदा होया थापिया मैदान दे विच इत्ता होया बिल्लू इस मेरे ने एक शहीद है जो सब भगत सिंह का पेंडू महान कबड्डी खिलाड़ी खड़कड़ा वाला बिल्लू दुनिया का महान तेज तरार धावी होया और बिल्कुल बिल्कुल इधर जा रहा है। और इधर पास देखो नौजवान जोंटी कलसिया पिंड का ये नौजवान जाफी स्टार जाफी है और बख बख मैदान इस नाव की इस गली के नाम की चर्चा है। राजू रशीद
रविंदर पुरी जी उधर सुरजीत गोगला जी मजीद कलेटा ते देखो सामने मैदान दे विच एक एक कबड्डी लख लख दी कबड्डी मेरे उस्ताद जी प्रिंसिपल सरदार सिंह 1995 विच गया सीगा जो छोटे गुरदासपुरी ने पाकिस्तान के हालात विदेश गंजुआ नो बहा दे तोल के ले आके हुंडा में छोड़या सीगा रणजीत सिंह वो बैच तुसी भी देखा होगा ਜਿੰਨੇ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਪਾਲਖ ਦੇ ਜਾਫੀ ਜੱਫੇ ਲਾਉਣਗੇ 500 ਰੁਪਏ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਚੀਮਾ 500 ਰੁਪਏ ਉਸ ਜਾਫੀ ਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਪਾਲਖ ਦਾ ਜਾਫੀ ਜੱਫਾ ਲਾਵੇਗਾ ਅਰਮਨ ਮੁੜ ਕੇ ਮੁੜੀ ਹੋਏਗਾ ਸਰੀਰ ਇਸ ਗੱਭਰੂ ਦਾ ਉਧਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਗੁਰਮੁਖੀ ਜੀ ਯੂਐਸਏ ਨੇ ਮੈਚ ਜਿੱਥੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਗੁਰਮੁਖੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨੇ ਇਹ 200 ਰੁਪਇਆ ਹੈ ਇਸ ਰੇਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਚਾਹੇ ਜਾਫੀ ਦਾ ਪਾਠ ਹੋ ਤੇ ਚਾਹੇ ਹੋ ਅਰਮਨ ਦਾ ਪਰ 200 ਰੁਪਏ ਉਸ ਖਿਡਾਰੀ ਦਾ ਨਿੰਮੇ ਵੀਰ ਆ 200 ਰੁਪਏ ਇਸ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਫੜਾ ਦੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਗੁਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਯੂਐਸਏ ਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਉਧਰ ਪਾਸੇ ਫਿਰ ਸੁਖੇ ਜੀ ਕਬੱਡੀ ਬਾਹਰ ਸੁਖੇ ਆ ਜੰਗ ਜਿੱਤਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹਰਦਮ ਰਹੇ ਤਿਆਰ ਉਹਦੀ ਜਿੱਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸ਼ਰਸਤ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਕਰ ਦੇਵਾ ਜਦ ਹੀ ਕਾਲੇ ਆ ਰਿਹਾ ਆ ਨਜ਼ਰ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ 500 ਰੁਪਇਆ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਟੀਮੇ ਵੱਲੋਂ 500 ਰੁਪਇਆ ਚੰਨੇ ਕਾਲਖ ਵੱਲੋਂ 1000 ਰੁਪਇਆ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਾਫੀ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕਾਲਖ ਦਾ ਜੱਥਾ ਲਾਵੇਗਾ ਲੋਮੰਨੇ ਦੀ ਅਗਲੀ ਰੇਡ ਬਦਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਓ ਆਪਾਂ ਤੱਕੀਏ ਦੋਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦਾ ਇਸ ਸਿਰ ਤੋਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਅੱਡੀ ਚੋਟੀ ਦਾ ਜੋਰ ਲੱਗਾ ਪਿਆ ਹੈ ਔਰ ਹਮਨੇ ਦੀ ਪਈ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਜਿਹਾ ਸਰੀਰ ਕਾਲਾ ਰਸ਼ੀਲ ਮਾਨ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਕਬਰੂ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਕਾਲਿਆ ਤੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਲਿਖਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਬੋਲਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਹੈ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਕਨਾਸ ਦੇ ਇਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਰਿੰਕੂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਖਿਡਾਰੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਸੀਜ਼ਨ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਹੈ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨ ਜਹਾਜ਼ੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਕਿਸੇ ਨੇ ਯੂਰਪ ਦੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਦੀ ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੈਡੋ ਕਾਡੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਰੋੜ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਏਰੀਏ ਨੂੰ ਬਲਾਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆ ਮੁੰਡਾ ਰਿੰਕੂ ਧਨਾਸ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਸ਼ੋਲਾ ਖਿਡਾਰੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਪਰ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਪਿੰਡ ਜਨੇਤਪੁਰੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਅਮਨ ਹੈ ਜਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਲਓ ਇਹ ਬਾਂਡ ਰਿੰਕੂ ਧਨਾਸ ਵਾਲਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੋੜ ਕੇ ਹੈ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਕਿ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਵਰਗਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਵਰਗਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਜੁਗਾ ਜੁਗਾ ਦਾ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲਦੀ ਉਸੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਕੌਣ ਕਰੂਗਾੜੀ ਸਾਈਕਲ ਕੀ ਧਰ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਦੀ ਹੈ ਲਓ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਬਾਜਾ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਹਿਮ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸਰਦਾਰੀ ਪਿੰਡ ਰਸ਼ੀਲ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਮਾਨਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੋੜਦਾ ਹੋਇਆ ਪਾ ਵੀ ਨਾ ਹੋ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਪ੍ਰਮੋਟਰਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸੁਪਰ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ ਬਿੱਲੂ ਘਲੋਟੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਹੈ ਨੌਜਵਾਨ ਕਬੱਡੀ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ੋਭ ਧਰਤੀ ਹੈ ਘਲੋਟੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉਸੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਬਿੱਲੂ ਨੇ ਲਈ ਹੈ ਕਬੱਡੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਕੰਤਾਰੀ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਰਾਸ਼ਟਰ ਕਬੱਡੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮੈਚ ਖੇਡੇ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਦੇ ਲਓ ਥਾਪੀ ਮਾਰੀ ਤੇ ਪੁਆਇੰਟ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਅੰਬੀ ਹਟੂਰ ਇੱਕ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਮੋਗਾ ਵਰਸੀ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕੁੰਬੜਾ ਦੀ ਟੀਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸੁਰਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਟੋਲੀ ਨੇ ਕਬੱਡੀ ਬੜੀ ਤਾਕੜੀ ਖੇਡੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਦਾ ਰਮਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰੀਆ ਪੁਆਇੰਟ ਦਸ਼ਮੇਸ਼ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕਾਲਖ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੁੜ ਗਿਆ ਹੈ ਚੰਨਾ ਕਾਲਖ ਦੀ ਆਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੱਫੇ ਲੱਗਣੇ ਆ ਹਰ ਇੱਕ ਜੱਫੇ ਦੇ 500 ਰੁਪਏ ਦਾ ਮਾਰ ਹੋਣਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਧੀਰਾ ਜੀ ਮੈਂ ਆਖ ਰਿਹਾ ਕਿ 500 ਰੁਪਏ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜੱਫੇ ਲੱਗਣਗੇ ਬਰਮਾ ਮੈਟਰੋ ਵਾਲੇ ਬਲੀਓ ਕਾਲਾ ਕੁਆਣੀ ਵਾਲਾ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਬੱਡੀਆਂ ਪਾਵੇਗਾ ਉਹਨੇ 200-200 ਰੁਪਏ ਹੋਣਗੇ ਲਓ ਪਿੰਡ ਮਾਨਕੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਜੱਸ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਸੁਖਾ ਖਡੂਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੋੜ ਕੇ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਸਰੀਰ ਉੱਟੋਂ ਉੱਟੋਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪੱਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਢੀ ਜਾਨ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਨੌਜਵਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਰੀਰ ਪੂਰਾ ਗੁੰਮਿਆ ਪਿਆ ਹੈ ਲਓ ਕਾਕਾ ਘਣੀ ਵਾਲੀ ਆ ਹਰ ਲੱਕ ਖੇਡੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਪਰ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਪਿੰਡ ਰਸ਼ੀਲ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਮਾਨਾ ਪਿੰਨੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦਿੰਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜੁੜ ਗਏ ਤਾਂ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਅਗਲੀ ਕਬੱਡੀ ਕਿ ਕਬੱਡੀ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਮੱਕੀ ਦੀ ਰੋਟੀ ਤੇ ਮੱਖਣ ਸਾਗਦਾ ਏ ਪੰਜ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਜੋ ਇੱਕ ਖੇਡ ਜਨਮੀ ਪੰਜਾਬੀ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਕਿਸ ਨੂੰ ਪਾਲਦਾ ਏ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਬਹਿ ਗਏ ਉੱਥੇ ਨਾਲ ਲੈ ਗਏ ਜਿੱਦਾਂ
भंगड़ा शौक संभाल लाए अज बिच पंजाब के बिड़क लग लै तौर पंजाब का ठाठा पे मार दाए तौर पंजाब का ठाठा पे मार दाए रायकोट का एरिया पिंड कलसियां की धरती का नौजवान जोश कर रहा है जुड़ जी कलसियां वाला पर नहीं डक सकया पॉइंट रिगु धनास वाला अपनी टीम के हिस्से जुड़ गया ताकि नौजवान अगली कबड्डी कहने की पिंड झनेर की धरती बड़ी मशहूर धरती है दिलबर कहता पिंड है कि गुट को फड़ के मारे के जी प्रेम झनेर खेड कबड्डी खेलना शौक पंजाबी शेर खेड कबड्डी खेलना शौक पंजाबी शेर झनेर की धरती का नौजवान कबड्डी पा रहा पर बनाली के शहर होते नहीं जाते नौजवान बनाली कंधपुरी कोशिश कर रहा है कि फोका फैर नहीं जाता जट की रफल बनाली का लग गया बनाली अपनी टीम के हिस्से जुड़ गए गुरमुख सिंह जी यूएसए गुरमुख सिंह जी छपार 100 रुपये का मान सम्मान करते हैं कंधपुरी अगली कबड्डी जुड़ते हैं पिंड घलोकी की धरती का यह नौजवान बिलो अगली कबड्डी पाने खेलते मैदान वादा कि पाँगा कबड्डी धार के भजाल घलोकी का बिलू हूं रेड रैक्टर माल ला घलोकी का बिलू हूं रेड रैक्टर माल ला पा कबड्डी पॉइंट कहते कि नौजवान बिलू घलोकी वाला अपनी टीम के हिस्से जुड़ गए प्रमोटर की धरती है दुनिया के सुपर खिलाड़ियों की धरती है अरमन सिंह पूरा नाम है यह नौजवान कालख की धरती का चीमा परिवार का कबड्डी पा रहा है दो बार कनेडा खेलिया इस बार तैयारियां मेरी वीरो लो पहली कबड्डी पे यह नौजवान मनु घलोकी वाला कोशिश कर रहा है पर लो कालख के चने का पेंडू कालख के सुरेंद्र पाल टोनी का पेंडू धीरे चीमे का पेंडू बस 16 पॉइंट अपनी टीम के हिस्से जुड़ गया पावी नौजवान अगली कबड्डी इस नौजवान के लिए वर्मा मैक्रो सिस्टम पल्लियो कहने 200 रुपया हर एक पॉइंट की मेरी वीरो काला नौजवान चितपाल सिंह पूरा नाम है सरदार कहंदे भी इह नौजवान कबड्डी पा रहा है चितपाल काला गुआणी की धरती दा भई हुई कबड्डी ते राजा राय सरिया मेरी वीरो जिले बरनाले दा पिंड है सब तो घट आबादी दा जिला है बरनाला उसे धरती दे राजे ने कीती कोशिश पर पॉइंट काला गुआणी वाला अपनी टीम दे हिस्से जुड़ गए आसमान दे विच पंछी उठे है फिर मैदान दे विच भी उठ रहे हैं कि जाफी डकते हैं लो लो अगली कबड्डी सरदार सुरेंद्र पाल सिंह जी टोनी बड़ा मान है इस नौजवान पर कहते बड़िया आसा है उन्हों का फरिया कबड्डी पा रहे हैं पर दूसरे पास एक अवतार सिंह जी बाबा जंगाली वाले इस कबड्डी कप के मेन ऑर्गेनाइजर है आ नौजवान अवतार सिंह ढोने के नाम नाल जाना जाता है राजा साहब बन जरा अपनी टीम के हिस्से जोड़ गए पावी नौजवान अगली कबड्डी सुखा खडूर की धरती का नौजवान कबड्डी पा रहा है इस समय कहने की पई हुई कबड्डी इस नौजवान गरेवाल के पिंड है मेरी वीरों जोधा उड़ाई है पई हुई कबड्डी से फाउल हो गया पॉइंट रेडर के हिस्से जुड़ गया लो पिंड रशीद की धरती का मन्ना रेडर आता धरती से लिशके हाथ पाया दो गोला कदे ना खिसके केड़ा भजू लगे हुए भांति के जफे केड़ा भजू लगे हुए एकम के जफे जो करू फिर कैची का जगार करो कबड्डी कहते बलीपुत मामा दे बन जाते सुपरस्टार मित्रो खेड़ के कबड्डी कहते बलीपुत मामा दे बन गया सुपरस्टार मित्रो कहना घलोकी की धरती का नौजवान कोशिश कर रहे घड़ोली रोली देशा में मारता जस गोपी दी है मान की समर वाले कल जी यह निस्तार मुंडे अज ते कल जी यह निस्तार मुंडे अज ते कल जी कल भी बंद करे जाओ सारे खिडारियों के दर्शकों की बेनती है कि 5 मिनट की सैरमनी है उस तो बाद मैच शुरू होगा कुछ शहीदों को होर सम्मान करना और मैं फड़ाई होती